अमेज़न, एक ऐसा जंगल जहां हर पेड़ के पीछे एक रहस्य छुपा है। अदित्य, एक जवान खोजक, जंगल के हर मोड़ पर छुपी है एक नई कहानी। पुरानी दीवारों पर उजाले से लिखे गए राज और हवाओं में गुनगुनाते हुए कुछ भूल चुके गीत, पर हर राज की रखवाली होती है। जंगल ने अपने शब्द बदल दिए। इतिहास का इम्तिहान शुरू हो गया।